रही थी और अब इनके पास घर है। तुम इन्हें प्यार करके बिगाड़ने वाली हो ना? ओह बिल्कुल नहीं। ये शानदार है, हमें इस वीडियो में यही तो चाहिए। और हमारे आखिरी 3 हॉर्सेस अडॉप्ट करने के बाद ये हॉर्स कितना प्यारा है ना। हमने 4 डोंकीज को भी बचाया जो एक साथ रहने वाले हैं। और अब हम जाएंगे वर्ल्ड की सबसे बड़ी बर्ड को बचाने। अब हम हैं माया के एनिमल सैंक्चुअरी में और मुझे एक बात बहुत पसंद आई कि ये 24/7 ट्विच लाइव स्ट्रीम करके फंड्स इकट्ठा करती हैं और लोग एनिमल्स के वेलबींग के लिए इन्हें पैसे डोनेट कर सकते हैं। और लाइव स्ट्रीम पर डोनेट किए गए पैसों से न सिर्फ इन एनिमल्स को खाना मिलता है बल्कि इतने बड़े सैंक्चुअरी को मैनेज करने के लिए भी फाइनेंशियल हेल्प मिलती है जो एक्सोटिक एनिमल से भरा है जिन्हें माया अपनी पूरी जिंदगी रिहेबिलिटेट करते आई है। तो ये है हमारा मॉर्मोसेट। वो ऊपर मोमो है। मोमो कितना उसे क्यूट है। स्क्रीन बहुत पसंद है। आप उसे अपने फोन में कुछ दिखा सकते हैं। हमारे वीडियो सिर्फ आपको ही नहीं बल्कि मंकीज को भी पसंद है। बहुत शैतान है। ये है विनी द मू और इस सैंक्चुअरी के लिए पैसे रेज करने के लिए जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ये 24/7 लाइव स्ट्रीम होती है। और अगर आप पैसे डोनेट करते हैं जैसा कि मैंने किया, उसकी फीडर उसे ट्रीट देती है और फिर वो जाकर खाती है। ये एक बड़ा ही कूल और इनोवेटिव तरीका है इस सैंक्चुअरी को चलाने और बढ़ाते रहने के लिए। ये तो शानदार है। ये फीडर से प्यार करती है। अब आते हैं मुद्दे पर जिसके लिए हम यहाँ आए हैं, स्टॉम्पी द ईमू। क्या हाल है? कैसे हो स्टॉम्पी? स्टॉम्पी यहाँ हमारे हॉर्सेस, काऊ और डोंकी के साथ रहता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, स्टॉम्पी को लगता है कि ये एक हॉर्स है, जो कि अच्छी बात नहीं है क्योंकि ये एक हॉर्स के पैरों के नीचे आ सकती है। इसीलिए मैंने और लोज ने सोचा है कि माया के साथ मिलकर एक ईमू सैंक्चुअरी बनाएंगे। ये बनना बाकी है पर इस मोंटाज के बाद बन जाएगा। मैं लोज को भी एक शाउट आउट देना चाहूंगा जिनकी वजह से ये प्रोजेक्ट पॉसिबल हुआ। लोज तब से मदद कर रहे हैं जब से फ्लड ने इस एरिया को बुरी तरह से डैमेज कर दिया था और अब ये सैंक्चुअरी उनके इस साल के 230 एकड़ की लक्ष्य को पूरा करेगा। हमें स्टॉम्पी के लिए और क्या करना है? हमें ये फेंस लगानी है। मैंने पहले कभी भी फेंस नहीं लगाई। ठीक है, फेंस रोल कर रहा हूँ। इतने आसानी से कट कैसे कर रही हो? लोग समझेंगे मैं कमजोर हूँ। जब भी आपकी कम्युनिटी को जरूरत हो, लोग मदद के लिए आते हैं। स्टॉम्पी के लिए फेंस बनाने जैसे चीजों के लिए भी। ओके, हमें ये प्लांट लगाना है। गड्ढा करो यहाँ Yes, पर। ma'am. तुम्हें यहाँ पर एक ऑब्लोंग शेप का बनाना है। एक सवाल है, ये ऑब्लोंग क्या होता है? एक हॉट डॉग जैसा। परफेक्ट, समझ गया। गुड, परफेक्ट नहीं पी रहा तो चलेगा। Oh my God. ठीक है, इसमें से सारे रूट्स निकाल लो, फिर हम उसे बाहर रखेंगे। रोज आपकी जैसी कम्युनिटी की किस तरह मदद कर रही है ये जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करिए या इस वेबसाइट पर जाइए अभी। अब देखते हैं स्टॉम्पी अपने नए घर को पसंद करता है या नहीं और साथ में उसे गर्लफ्रेंड से भी मिलवाएंगे। तुम आजाद हो। कैसा लगा तुम्हारा नया घर स्टॉम्पी? मुझे पता है तुम्हें पेड़ बहुत पसंद है, इसीलिए यहाँ पर उसकी कोई कमी नहीं। तो कैसी लगी नई जगह? पसंद ही आई होगी। हमने तुम्हारे लिए एक घर बनाया है जहाँ तुम एक हॉर्स के पैरों के नीचे नहीं आओगे और तुम्हारे लिए एक दोस्त भी लाए हैं। हमने ये जगह 2 ईमूस के हिसाब से बनाई है। मैं इसे नाम दे सकता हूँ? हाँ, पर तुमने ऐसा क्यों कहा? दे सकते हो। हम इस ईमू का नाम रखेंगे नोलन की मॉम। हाँ। रियली? हाँ, चलो इसे बाहर निकाले। मेरा नाम कैसा लगा? इसका क्या मतलब है? मतलब इसका नाम है नोलन की मॉम। हाय नोलन की मॉम। ओके, अब ये फ्री है। ये जाने से पहले बता दूं, हम वुल्फ सैंक्चुअरी में हैं जिसे माया बनाना चाहती है। आंखों की पट्टी हटा दो और इस सैंक्चुअरी को बनाने के लिए मैं तुम्हें $50,000 का डोनेशन दे रहा हूँ ताकि तुम्हारा सपना पूरा हो सके। साल की शुरुआत में टेक्सास के फ्लड के कारण माया की सैंक्चुअरी बुरी तरह से डैमेज हो गई थी जिससे उनका काम काफी पीछे चला गया। लेकिन लोज का शुक्रिया जिनकी वजह से माया की सैंक्चुअरी में वापस जान आ गई। ये तो कमाल हो गया। थैंक यू सो मच। अब बढ़ते हैं 2 सी लायंस की तरफ जिनमें से एक है रॉकी। बदकिस्मती से इस बेचारे के सिर में एक बुलेट है। ये वीडियो एनिमल सेविंग्स के बारे में है और मैं बताना चाहूंगा कि रॉकी के सारे एक्सपेंसेस हम कवर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। रॉकी को सर्जरी से रिकवर होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तब तक गर्लट्रूड हमारी दूसरी सी लायन रिलीज होने के लिए रेडी है। वो कुछ समय पहले नेट में बुरी तरह से उलझकर लगभग मर ही गई थी। चलो गर्लट्रूड को रिलीज करो। रेडी? रेडी? ठीक है। 3, 2, 1, गो! ओ, देखो कितनी अच्छी लग रही है वो। उसे समंदर की आवाज सुनाई दे रही है। जरा देखो तो। और वो चली। ओ, वो दौड़ रही है। ओ, अभी 800 से ज्यादा जानवरों को बचाना बाकी है तो वक्त है रैपिड फायर का। हमने अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में मिंगा लॉज और सैंक्चुअरी के साथ मिलकर 200 से ज्यादा जानवरों को वापस वाइल्ड लाइफ में भेजा। यहाँ हमारे पास सिल्की एंट ईटर है। ये रेयरेस्ट स्पीशीज में से एक है जो यहाँ पाया जाता है। ओह माय गॉड, ये कितना क्यूट है। जाओ छोटे दोस्त।
ये एनिमल्स धीरे से चढ़ रहा है। कब के मर जाते अगर हमारे पास मिंगा जैसी सैंक्चुरीज नहीं होती जो इन्हें संभालती हैं तो अब हम इस कछुए को छोड़ने जा रहे हैं उसके नेचुरल हैबिटेट में। और आजाद करती है। पर अभी हमारा काम बाकी था क्योंकि हमने अमेरिका में 100 से भी ज्यादा जानवर बचाए, जैसे कि यहाँ वाइल्ड लाइफ क्रिटर्स सर्कल ऑफ लाइफ में, जहाँ हमने 47 इंजर्ड और छोड़ दिए गए जानवरों को फंड किया, जिसमें से एक है ब्लैक वुल्फ ड्रेको। उसे लुसियाना में गोली मारी गई थी और जब वो यहाँ आया तो खड़ा भी नहीं रह पाता था, पर अब देखो कैसा भाग रहा है। 20 फॉक्स को मारकर उनका फर कोट तैयार किया जाने वाला था, लेकिन हमने दखल दिया और उनमें से हर एक को बचा लिया। शायद उसे टॉयज बहुत पसंद है और घूमना फिरना भी। यहाँ इस बड़े से बर्ड सैंक्चुरी में हमने 70 नेटिव बर्ड्स को बचाया, जैसे कि ये स्क्रीच आउल जो कि एक कार से टकरा गया था और अब उसकी घायल आंख का इलाज हो रहा है। हम पक्का नहीं कह सकते कि उस घायल आंख से उसे पहले की तरह दिखेगा। लेकिन ये आउल्स किसी भी खतरनाक जंगल में अपनी एक आंख के साथ रह सकते हैं। हमने 42 व्हाइट टेल्ड घायल डियर्स को भी ट्रीट किया। आ जाओ डियर। अब ये डियर आराम से घूम फिर सकती है और घास भी खा सकती है। इस तरह हमने जॉर्जिया में भी 85 जानवरों को और बचाया। ये मिसिसिपी काइट ठीक होकर उड़ने के लिए तैयार है और न्यूयॉर्क के इस टर्टल रेस्क्यू में हमने 48 अलग अलग टर्टल्स को बचाया। ये वाला ठीक हो गया है और अपने घर जाने के लिए बिल्कुल तैयार है स्केटिंग करते हुए। यहाँ वाइल्ड लाइफ क्रिटर सर्कल ऑफ लाइफ में एक कंगारू बोडी ने अपनी मॉम को खो दिया था, तो उसे कुछ ऐसी चीजें चाहिए जो उसे देखभाल के साथ माँ का प्यार भी दे। इस दूध की बोतल में स्पेशल निपल्स लगे हैं जो उसे माँ की फील देते हैं। हमने पाउचेस भी बनाए हैं ताकि उन्हें सिक्योर्ड लगे और मॉम के चलने का एहसास भी हो। और वॉडलॉन इन में मार्जरी नाम के एक डक ने टर्टल के साथ हुई लड़ाई में अपनी चोंच गवा दी थी, तो हम उसे अपने वेट डॉक्टर चेस्टर के पास ले गए जिन्होंने प्रोस्थेटिक बीक लगा दिया जिस वजह से वो ठीक से खा सकती है। इसके अलावा हमने 46 और बर्ड्स के लिए पे किया जिनका इलाज चल रहा था। इन स्पेशल मेडिकल ट्रीटमेंट्स और जानवरों के रख रखाव के लिए जरा देखो तो बहुत पैसे लगते हैं। इसीलिए हमने पूरे देश के 4 संस्थाओं की मदद की जिन्होंने 212 जानवरों का इलाज किया जिन्हें हमारी मदद की जरूरत थी। इन सभी जानवरों को देखने के बाद हम सिर्फ आपको थैंक यू कहना चाहेंगे, हमारे व्यूवर्स को जिन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया कि हम इस तरह का बदलाव ला सकें। हमने हजारों जानवरों को बचाया, लेकिन अभी काम पूरा नहीं हुआ। अगर आप चाहते हैं कि हम और हजारों जानवरों को बचाएं, तो प्लीज हमारी वेबसाइट विजिट करें। आइए मिलकर काम करें ताकि हम इन एनिमल्स को बचा